আমাকে অনেক কষ্ট দিয়েছো তোমরা। সমস্ত সীমা লঙ্ঘন করে একের পর এক আমার শরীরে আঘাত করেছো তোমরা। তোমরা বোঝোনি আমার ব্যথা, আমার যন্ত্রণাটা। বারবার হাত জোর করে তোমাদেরকে বলেছি, গাছ কেটো না, প্লাস্টিক বর্জন করো, অকারণে গাড়ি ঘোড়া চালিও না, শব্দ দূষণ করো না, বায়ু দূষণ করো না। কিন্তু তোমরা আমার আর্তনাদ কানেও নিলে না। বারবার চিৎকার করেছি, বিশ্ব উষ্ণায়ন বাড়ছে, ওজন লেয়ার ক্ষতিগ্রস্ত হচ্ছে, সুমেরু কুমেরুতে বরফ গলতে শুরু করেছে। এত কিছু বলা সত্ত্বেও তোমরা শুধু শুনে গিয়েছো, কাজে কিছুই করনি, গুরুত্বই দাওনি আমার কোনো কথার। তোমরা শুধু ছুটেছো ব্যাংক ব্যালেন্সের পিছনে, তোমরা শুধু ভেবেছো নিজের স্বার্থের কথা। নিজের ঘরটাতে এসি লাগিয়েছো আর ভেবেছো আমার ঘরটা তো ঠান্ডা আছে, বাইরে যা পারে হোক। তোমার জন্যই অ্যামাজনের জঙ্গল জ্বলেছে, তোমার জন্যই অস্ট্রেলিয়ার জঙ্গল পুড়েছে, কত না জানি নিরীহ পশু পাখি মরেছে, তবুও তোমার জ্ঞান হয়নি, তবুও তোমার হুঁশ ফেরেনি। একটাবার আমার দিকে দেখনি, আমার শরীরটা যে ক্ষত বিক্ষত, একবার ভ্রুক্ষেপও করনি। ভ্রুক্ষেপ তো দূরের কথা, একটাবার খোঁজ নেওয়ারও সময় হয় না তোমাদের। আসলে তোমরা সবই জানো, জেনে শুনেও আমাকে মিস ইউজ করছো, সবকিছু বুঝেও আমাকে বিপদের মধ্যে ঠেলে দিয়েছ। আজ আমি অসহায়, আমি একা হয়ে গেছি। বারবার তোমাদের কাছে সাহায্য চেয়ে আমি যখন ব্যর্থ, আমার ধ্বংস যখন অবধারিত, ঠিক তখনই আমাকে বাঁচাতে, আমাকে সাহায্য করতে চলে এলো সেই মহামারী, হ্যাঁ করোনা ভাইরাস, তোমাদের দেওয়া নাম কোভিড-19। এখন তো বেশ চুপটি করে ঘরের কোনায় বসে আছো, কই আর তো গাছ কাটছ না, আর তো গাড়ি চালাচ্ছ না, আর তো শব্দ দূষণ শোনা যাচ্ছে না, বায়ু দূষণটাও ছেড়ে দিয়েছ, ভালো ছেলের মতো ঘরে বসে দিন গুনছ। চাদু লাফালাফিটা বড্ড বেশি হয়ে যাচ্ছিল, বারবার বারণ করা সত্ত্বেও যখন শোনি, তখন তোমাদের পায়ে বেড়ি পড়াতে এসেছে করোনা ভাইরাস। কই আর তো পার্টি করছো না, ক্লাবিং সিনেমা হই হুল্লোড় সব কেড়ে নিয়েছি, তোমাদের আসল অকাতটা আজ বুঝিয়ে দিয়েছি। কই এনআরসি ক্যাব সব মুছে গেল, ধর্মে ধর্মে বিভেদ সব ঘুচে গেল, আজ প্রাণ বাঁচানোর আশায় ছুটছ। বড় বড় দেশের নেতা মন্ত্রীরা ভুল ভাল জিনিস করতে বলছে, আর তোমরা তাই করে বেড়াচ্ছ। গো করোনা গো বললেও কিছু হবে না, আগে নিজেরা শোধরাও, আমার সাথে দুর্ব্যবহার করাটা বন্ধ করো, আর যদি আমাকে মিস ইউজ করতে থাকো তাহলে করোনা কেন? কত অজানা রোগ, কত অজানা বিপদ তোমাদের মধ্যে চলে আসবে, তোমরা তা চিন্তাও করতে পারবে না। এখনো সময় আছে, নিজের পৃথিবীটাকে নিজের ঘর ভাবো। তোমরা মানব জাতি সত্যিই আজব, নিজেদের অন্যায়ের শাস্তি যখন নিজেরা পাচ্ছ, নিজেদের কুকর্মের ফলে যখন নিজেরা ভুগছ, তখন দোষ দিয়ে চলেছ ঈশ্বরকে, আল্লাহকে, ভগবানকে। তাহলে আজ শোনো, ঈশ্বর আল্লাহ ভগবান কেউ তোমাদের সাহায্য করতে আসবে না, কারণ আমি পৃথিবী তাকে বারণ করে দিয়েছি। 2.0 পক্ষ থেকে আমি আশিক। বন্ধু চলো আমরা সবাই শপথ নিই, নিজের ঘরটা নয় পৃথিবীটাকে সুন্দর করে গড়ে তুলি। হয়তো এই মহামারী একদিন শেষ হয়ে যাবে, কিন্তু নিজেদের শোধরানো দরকার। এই করোনা থেকে আমাদের অনেক কিছু শেখা উচিত। একটুখানি ভেবে দেখলে দেখা যাবে এই করোনা আমাদের শুধু ক্ষতি করেনি, অনেক উপকারও করেছে। নমস্কার, মে ডক্টর অরুণ কুমার। আজ কা বিষয় হ্যায় পর্যাবরণ কে লিয়ে স্বচ্ছতা আর বৃক্ষারোপণ বেহদ জরুরি। জীবন কি দৃষ্টি সে পর্যাবরণ মানব কে লিয়ে সর্বোচ্চ জরুরত হ্যায়। জল, জঙ্গল আর জমিন তিনো উসকে প্রমুখ আধার হ্যায়। বিকাশ কে মৌজুদা মডেল কি বিফলতা ইয়া ভি কি জীবন কে ইন তিনো আধারো কো প্রদূষণ নে লিল লিয়া হ্যায়। ইহি ওয়াজহ হ্যায় আজ দেশ কি আবাদি কা বড়া হিসা স্বচ্ছ আর সুরক্ষিত পানি, শৌচালয় আর শুদ্ধ হওয়া জেসি মূলভূত আবশ্যকতাও সে ভি বঞ্চিত হ্যায়। পর্যাবরণ পুরি তরফ প্রদূষিত হো চুকা হ্যায়। ইস দিশা মে সমাজ আর সরকার কো স্বচ্ছতা আর বৃক্ষারোপণ কো এক জন আন্দোলন বানানে কে লিয়ে সোচনা হোগা, জিসকে লিয়ে সমাজ কি সহভাগিতা হোনা পহলি আর আবশ্যক শর্ত হ্যায়। সামুদায়িক সহভাগিতা কে জরিয়ে স্বচ্ছতা কি সংস্কৃতি বিকশিত করনে কি জরুরত হ্যায়, জিসকে লিয়ে কূড়ে কচড়ে কো ফির সে উপযোগ মে লানে কি ঠোস যোজনা কা হোনা জরুরি হ্যায়। ইসসে বড়ি সংখ্যা মে রোজগার তো পয়দা হোগা হি, হামারে গাঁও, শহর আর কসবে রহনে যোগ্য ভি বনেঙ্গে। ইসি তরহ স্বচ্ছতা কো জল প্রবন্ধন সে জোড়না জরুরি হ্যায়।
जिसमें सीवर सफाई और जल के पुनः चक्रण द्वारा जल स्रोतों की सफाई और उसमें औद्योगिक एवं कृषि उपयोग का काम भी हो सकेगा। स्वच्छता स्थानीय मुद्दा है, इसलिए इसके लिए टॉप डाउन प्रणाली उपयुक्त नहीं है, बल्कि इसके लिए समुदाय आधारित दृष्टिकोण अपनाना ही समझदारी है। समाज को पर्याप्त अधिकार और संसाधन संपन्न बनाना जरूरी है। कोई भी नीति या नियम प्रभावी परिणाम तभी देता है जब समाज की सहभागिता उसमें हो। पर्यावरण ऐसा मामला है जिसमें जीवन सीधे जुड़ा हुआ है। पर्यावरण की सेहत के लिए दो कामों का निरंतरण जारी रहना बेहद जरूरी है, पहला स्वच्छता और दूसरा वृक्षारोपण। स्वच्छता के अभाव में हमें स्वास्थ्य संबंधी खतरे झेलने पड़ते हैं, ये किसी एक क्षेत्र तक सीमित नहीं रहते हैं। वैश्वीकरण के दौर में दुनिया एक दूसरे से बहुत जुड़ गई है, हम सब परस्पर निर्भर स्थानों में रहते हैं। पर्यावरण का क्षरण बड़ा संकट है, इस चुनौती का सामना सामुदायिक सहभागिता के लिए जरिए ही संभव है। पर्यावरण संरक्षण के लिए वृक्षारोपण अहम पहल है, क्योंकि जीवनदायिनी ऑक्सीजन का एकमात्र स्रोत वृक्ष ही है। मानव जीवन वृक्षों पर ही निर्भर है, यदि वृक्ष नहीं रहेंगे तो धरती पर जीवन संकट में पड़ जाएगा। किसी भी राष्ट्र या समाज अथवा संस्कृति की संपन्नता वहां के निवासियों की भौतिक समृद्धि में निहित नहीं होती है, बल्कि वहां की जैव विविधता पर निर्भर होती है। भारतीय वन संपदा दुनिया में अनूठी और विशिष्ट है। हमारी संस्कृति, रीति रिवाज, धर्म, तीज त्योहार सब प्रकृति पोषित है। असल संकट यही है कि विकास के आधुनिक मॉडल में सब कुछ उजाड़ दिया है। जंगल ही थे जो जलवायु परिवर्तन के कुप्रभाव को कम करने की क्षमता रखते हैं, जिसके लिए वृक्षारोपण अभियान जारी रखना जरूरी है। इसी से जलवायु में सुधार संभव है। पेड़ पौधे प्रकाशन संश्लेषण के माध्यम से कार्बन डाइऑक्साइड को कम कर ऑक्सीजन देने की महती भूमिका में है। यह प्रकृति प्रक्रिया में संतुलन बनाए रखती है। जंगल ही हमें स्वच्छ जल, स्वच्छ मृदा के साथ साथ स्वच्छ पर्यावरण भी प्रदान करने का आधार प्रदान करते हैं। समाज में वृक्षारोपण की संस्कृति विकसित हो, तभी यह एक अभियान के रूप में पर्यावरण को पोषित कर जनोन्मुखी गतिविधि के रूप में स्थापित होगी, क्योंकि उपभोक्तावादी संस्कृति के विस्तार ने जंगलों को नष्ट कर दिया है। समय रहते हमने अपनी इस मानवीय भूल को यदि नहीं स्वीकारा तो अपने जीवन व्यवहार को नहीं सुधारा तो पृथ्वी का जीवन अस्तित्व ही संकट में पड़ जाएगा। इसलिए जरूरी है कि समय रहते खुले वनों की सघनता को बढ़ाएं, जहां जहां संभव हो वहां वहां हरित गलियारों का विस्तार करें। ऐसे सार्वजनिक स्थलों को चिन्हित कर यह एक जन आंदोलन का रूप लेगा। रेलवे ट्रैक, सड़क, नहर किनारे, खाली परती पड़ी जमीनों पर वृक्षारोपण कर उन्हें ग्रीन बेल्ट बनाया जा सकता है। इससे स्वच्छता भी बढ़ेगी और पर्यावरण की सेहत भी दुरुस्त होगी। सरकार और सरकार को मिलकर वृक्षारोपण संस्कृति का विकास करना होगा, जिसके फायदे कई रेस्टोरेंट पर समाज को मिलेंगे। इसके रोजगार के नए अवसर सृजित होंगे, वहीं जंगलों का विस्तार प्राणवायु के साथ साथ आर्थिक समृद्धि का भी संबल बनेगा। पर्यावरण की स्वच्छता और शुद्ध हवा से सीधा संबंध है, दोनों मानव स्वास्थ्य के लिए आधार का काम करते हैं। स्वच्छता और आर्थिक विकास में भी घनिष्ठ संबंध है। बीमार व्यक्ति किसी काम को ठीक ढंग से नहीं कर सकता, जिसका सीधा असर उत्पादकता पर पड़ता है। लोगों को इस बात के लिए जागरूक किए जाए कि पर्यावरण का सीधा संबंध हमारे स्वास्थ्य से है। पर्यावरण प्रदूषण से मानव स्वास्थ्य बिगड़ता है। इस दिशा में जागरूकता के लिए समाज के साथ साथ समूह चर्चाएं की जाए, विभिन्न स्तरों पर सामाजिक सहभागिता बढ़ाई जाए, महिलाएं, युवा और बुजुर्ग समूह चर्चाओं का आयोजन करें, कचरा प्रबंधन वैज्ञानिक और तरीकों के समाज में प्रचारित और प्रसारित करें, नियमित समीक्षा और सुधार संकेतों को समुदाय की सहभागिता के प्रयासों के रूप में दर्ज कराएं, पर्यावरण संरक्षण के सफल मॉडलों पर
समुदाय के साथ जानकारियां साझा करें, निरंतरण प्रशिक्षण का विस्तार समाज के विभिन्न तबकों तक किया जाए, तभी पर्यावरण संरक्षण के अभ्यास पर एक अस्थायी आदत में बदलेंगे। पर्यावरण संरक्षण और संवर्धन कोई साधारण मामला नहीं है। आज ग्लोबल वार्मिंग पृथ्वी के जीवन के लिए वार्निंग बना हुआ है। पर्यावरण का संकट मानव अस्तित्व को चुनौती दे रहा है। भारत जैसे विकासशील देशों में तो जनसंख्या का दबाव और भी निरंतर बढ़ रहा है। गरीबी, कुपोषण और स्वास्थ्य की समस्याएं हमें परेशान कर रही है। पर्यावरण की समस्या का दायरा अत्यंत व्यापक है और स्वास्थ्य से इसका सीधा संबंध है। पर्यावरण स्वच्छता को बहुत प्रभावित होता है और स्वच्छता का ताल्लुक हमारे जीवन शैली से है। व्यक्ति का जीवन शैली समाज की संस्कृति से जुड़ी होती है। संस्कृति समाज से सीखा गया व्यवहार है, इसलिए अपने आप पास की समझ विकसित करने वाली सीख हर नागरिक में पैदा हो यह जरूरी है। व्यक्ति में नागरिक बोध और दायित्व निर्वहन की निष्ठाएं पैदा करनी होगी। एक सभ्य समाज के नागरिक कैसे अपने सामाजिक सरोकार के प्रति प्रतिबद्ध रहते हैं, कैसे सामाजिक जिम्मेदारियां में सहभागी बनते हैं, यह शिक्षण प्रशिक्षण औपचारिक और अनौपचारिक ढंग से समाज का निरंतरण होना बेहद जरूरी है। धन्यवाद। आपका अपना डॉक्टर अरुण कुमार। नमस्कार। प्रकृति के संरक्षण के लिए आप और हम क्या कर सकते हैं? वर्तमान परिपेक्ष में विभिन्न प्रजाति के जीव जंतु, प्राकृतिक स्रोत और वनस्पति विलुप्त हो रहे हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि इन सब के पीछे क्या वजह है? बढ़ती जनसंख्या, बढ़ता प्रदूषण, नष्ट होता पर्यावरण, प्रकृति और पर्यावरण का दोहन, ऐसे तमाम कारण हैं जिनकी वजह से धरती का जीवन का खतरा उत्पन्न हो रहा है। प्रकृति आपदाएं बढ़ रही है। प्रकृति के प्रति जिम्मेदारियों और जवाबदेहियों के प्रति जागरूक करने के उद्देश्य से ही हर साल विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस 28 जुलाई को मनाया जाता है। अब आप सोचेंगे प्राकृतिक संरक्षण की दिशा में आप क्या कर सकते हैं? तो आइए चर्चा करते हैं कुछ प्रयासों पर जिन्हें अपनी आदतों में ढालकर हम और आप प्राकृतिक संरक्षण की दिशा में काफी कुछ कर सकते हैं। जल संरक्षण करें, पानी का दुरुपयोग करना बंद करें, जहां भी पानी बर्बाद हो रहा है उसे रोकें, नहाने के लिए, सफाई के लिए, गाड़ियां धोने के लिए बहुत ज्यादा पानी का इस्तेमाल ना करें, ऊर्जा संरक्षण के लिए बिजली की बचत करें, काम होते ही बिजली के उपकरण बंद कर दें, गर्मी के दिनों में रात में कमरा ठंडा हो जाने पर एसी भी बंद कर सकते हैं, बिजली के साथ आपका बिजली बिल भी बचेगा। पेड़ पौधों हमारे लिए कितने जरूरी है यह तो आप जानते ही हैं। इसलिए घरों और सार्वजनिक जगहों पर पेड़ जरूर लगाएं। उपहार स्वरूप पौधा देने की परंपरा शुरू कर सकते हैं। लोग ऐसी शुरुआत भी कर चुके हैं जिसे बड़े पैमाने पर अपनाए जाने की जरूरत है। बागवानी करें, खुद सब्जियां उगाएं। बाजार में मिल रही सब्जियां कीटनाशक और रसायनों का इस्तेमाल कर उगाई जाती है। यह रसायन पर्यावरण के लिए और ऐसी सब्जियां आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होती है। ऐसी चीजों को खरीदें जिसका दोबारा इस्तेमाल किया जा सके और साथ ही वो प्रकृति में खुद से सड़ गड़ जाते हैं, जैसे पॉलीथीन की जगह कागज या जूट के बैग। गंदगी ना फैलाएं, इधर उधर कूड़ा फेंकने की बजाय कूड़ेदान में फेंके। संभव हो तो खुद ही जैविक कचरों की कंपोस्टिंग करें। गंदगी नहीं होने से बीमारियां नहीं फैलेगी और कंपोस्ट खाद का इस्तेमाल खेतों में या बागवानी में किया जा सकेगा। धूम्रपान ना करें, यह आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है और पर्यावरण के लिए भी। वायु प्रदूषण कम से कम हो इसके लिए वाहनों का इस्तेमाल कम करें। कम दूरियों के लिए साइकिल का प्रयोग करें और इसे अपनी आदत बना लें। सबसे जरूरी बात यह है कि लोगों को प्रकृति, पर्यावरण और ऊर्जा संरक्षण के बारे में बताएं।
मैं ललिता कुमारी, धन्यवाद। কাউকে খুঁজে পাচ্ছ না যারা তোমার মৃতদেহ বহন করবে? ভেবে দেখো, পৃথিবীর সর্বোচ্চ বুদ্ধিমান জীব তুমি, তোমার হাতেই রয়েছে সমস্ত শক্তির সূত্র। একটা শুঁয়োপোকার বাঁচা মরা নির্ভর করে তোমার খামখেয়ালি মানসিকতার উপর। সুদূর মহাকাশ থেকে গভীর সমুদ্র, অবাধ বিচরণ তোমার। তোমার হাতেই রয়েছে পরমাণু, এক লহমায় ধ্বংস করে দিতে পারে সব কিছু। একমাত্র তুমি সেই জীব যে প্রার্থনা করতে পারে ভগবানের কাছে, আর কারোর অধিকার নেই তার চরণামৃত পান করার।
তুমি সেই মহান শক্তিধর মানব জাতি। তুমি আজ ভয় পাচ্ছ মৃত্যু ভয়। তোমার মৃত্যু ভয় আমাকে কিছুটা আনন্দ দেয়। আমি তোমার মৃত্যু কামনা করি না ঠিকই, কিন্তু আমি চাই তোমার মৃত্যু ভয় থাকুক। মনে আছে, মনে আছে কিছুদিন আগে অ্যামাজনের কোনো এক জঙ্গলে আগুন লাগিয়েছিলে তুমি? পার্থিব সম্পদের আদিম লালসা গ্রাস করেছিল তোমাকে, নির্বিচারে নির্বিচারে ধ্বংস করেছে অগণিত প্রাণ। তুমি কি জানো না যে তোমার কারণেই বাড়ছে বিলুপ্ত আর লুপ্ত প্রায় জীব? তুমিই তো সেই কারিগর যে আগুন লাগিয়ে দিলে অস্ট্রেলিয়ার নিবিড় অরণ্যে, স্তব্ধ করে দিলে লক্ষ লক্ষ অবলা প্রাণীর হৃৎপিণ্ড। তোমার কি মনে পড়ে সেই অসহায় ক্যাঙ্গারুটার কথা, যে তার সদ্যজাত শিশুকে বুকে আগলে রেখে নিজেকে সঁপে দিয়েছিল সেই আগুনে? বাকিদের বিপদে ফেলে তুমি সেদিন ব্যস্ত ছিলে নিজের কাজে। আজ কোথায় তোমার ব্যস্ততা? কোথায় তোমার কাজ? কোথায় তোমার অহংকার? কোথায় তোমার আস্ফালন? আজ তুমি অসহায়, মৃত্যু ভয় তোমাকে গ্রাস করেছে। তুমি খুঁজে পাচ্ছ না সেই লোকটাকে যে তোমার মৃতদেহ বহন করবে। আমি প্রকৃতি, তুমি তোমরা তোমরা সকলেই আমার সন্তান। যা চেয়েছ তাই দিয়েছি, বুক চিরে রাস্তা করেছ বাধা দিইনি, বুলডোজার চালিয়ে গর্ত করেছ মেনে নিয়েছি, আমার বুকের ওপর যুদ্ধ করেছ, তোমাদের রক্তে আমি স্নাত হয়েছি, মুখ বুঝে সহ্য করেছি, প্রতিবাদ করিনি। কিন্তু আর কত, আর কত পরীক্ষা চাও তোমরা আমার কাছে? হয়তো এই মৃত্যু ভয় তুমি জয় করবে, কারণ তোমরা আমার সন্তান। আমি চাই না তোমরা পরাজিত হও, তোমরা জয়ী হও, ফিরে এসো পুরনো ছন্দে। কিন্তু ভুলে যেও না এই স্মৃতি, বাঁচিয়ে রেখো এই মৃত্যু ভয়। Thank you.